तो दोस्तों आज के वीडियो में हम सीखेंगे पानी पूरी के लिए क्रिस्पी पूड़ियाँ कैसे बनाएं। बहुत सारे लोग पूड़ी बनाते हैं मगर उनकी जो पूड़ियाँ होती है वो सॉफ्ट हो जाती है। तो आइए हम सीखते हैं कि क्रिस्पी पूड़ियाँ जो है वो पानी पूरी के लिए आप कैसे बना सकते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हम सूजी ले रहे हैं। इसके अंदर हम किसी भी चीज़ को नहीं ऐड कर रहे हैं, ओनली पानी ऐड कर रहे हैं, वो भी थोड़ा थोड़ा आपको पानी ऐड करना है। आपको इसके अंदर मैदे का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना है, सिर्फ और सिर्फ सूजी लेनी है और उसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए हमें इन सारी सूजियों को एक साथ मिक्स कर लेना है। दोस्तों पानी पूरी की परफेक्ट क्रिस्पी पूरी बनाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि इसको आप सॉफ्ट बिल्कुल भी ना गूंदें। जो आप सूजी का जो आटा गूंद रहे हैं बिल्कुल भी सॉफ्ट नहीं होना चाहिए। इसको आप वैसे भी जब आप आटा गूंदेंगे तो आपको पता चलेगा ये बहुत ही हार्ड होता है सूजी का जो आटा जो हम गूंदते हैं। तो इसको वैसे ही आप हार्ड ही रहने दीजिए, इसको आप सॉफ्ट बिल्कुल भी ना करें। हाथों में सिर्फ हल्का सा मतलब हाथों को सिर्फ गीला करते हुए आपको इस तरीके से जो भी सूजी है इनको अच्छे से मिक्स कर देना है और मिक्स करके लपेट करके इसको कुछ देर के लिए छोड़ देना है, लगभग 10 मिनट के लिए। 10 मिनट के बाद हम थोड़ी देर के लिए इसको ऐसे गूंदेंगे, लेकिन इस चीज़ का ध्यान रहे कि आपको इसको बिल्कुल भी सॉफ्ट नहीं करना है। हम इसको अच्छे से इस तरीके से हाथों का इस्तेमाल करते हुए इसको अच्छे से लपेटेंगे। दोस्तों जितना ज़्यादा ये आटा सख्त रहेगा आपकी जो पूड़ियाँ होंगी वो उतनी ही क्रिस्पी रहेंगी। बहुत सारे लोग पानी पूरी की पूड़ियाँ तो बनाते हैं मगर आधे घंटे बाद वो पूड़ी जो होती है बहुत ही सॉफ्ट हो जाती है। तो अगर आप इस तरीके से पूड़ी बनाएंगे पानी पूरी के लिए तो ये जो पूड़ी है वो काफ़ी टाइम तक आपकी फूली भी रहेगी और एकदम क्रिस्पी भी रहेगी। तो उसके बाद हमें क्या करना है, छोटी छोटी लोइयाँ लेकर के इस तरीके से बेल लेना है। दोस्तों आप चाहे तो छोटी सी गिलासी ले सकते हैं, छोटी सी गिलास आती है छोटे बच्चों के लिए, या फिर मार्केट में भी पानी पूरी को कटिंग देने के लिए एक बर्तन आता है, आप उसको खरीद करके इसको एक अच्छा सा गोल सा शेप दे सकते हैं। तो आप जैसा कि देख सकते हैं हम जितनी भी पूड़ियाँ हैं उनको अच्छे से बेल देंगे और छोटी सी गिलास का इस्तेमाल करते हुए हम इसको एक गोल शेप दे रहे हैं। आप जो पूड़ी बेलेंगे वो पूड़ी बहुत ही पतली होनी चाहिए और चारों तरफ से इक्वली मतलब होनी चाहिए। कहीं से मोटी नहीं बेलना है और कहीं से मोटी हो कहीं से पतली हो, ऐसा नहीं बेलना है। जो पूड़ी आप बेलेंगे वो चारों तरफ से इक्वली ही साइज़ में होनी चाहिए और वो पतली होनी चाहिए। जितनी पूड़ी पतली होगी उतनी ही ये पूड़ियाँ जो होगी वो क्रिस्पी होगी। और इसको आपको तब तक अच्छे से इसको कढ़ाई में तलना है जब तक ये अच्छे से रेड कलर में ना आ जाए, इसका जो कलर है वो लाल ना नज़र आने लग जाए, तब तक आप इसको अच्छे से फ्राई करना है। दूसरा तरीका ये है कि आप दोस्तों चाहे तो एक बड़ा सा लोइया लेकर के उसको अच्छे से बेल ले, बहुत ही बड़ा बेल ले, एकदम पतली पूरी। उसके बाद आप गिलास को यूज़ करते हुए गोल शेप देते हुए आप उसको कटिंग करके, अगर आप ऐसे एक ही बड़ा सा लोइया लेकर के बेलते हैं तो उसमें क्या होगा कि आप बहुत जल्दी बेल भी पाएंगे। और क्योंकि अगर हम छोटी छोटी लोइया लेकर के अगर हम छोटी छोटी पूड़ियाँ बेलते तो उसमें टाइम ज़्यादा लगता है। आप एक ही बार में एक बड़ी सी लोइया लेकर के उसको अच्छे से बेल करके पतला सा बेले और उसके बाद आप गिलास की सहायता से उसको छोटे गोल शेप दे करके आप उसको पानी पूरी जो है आसानी से बना सकते हैं। तो दोस्तों जो सबसे इम्पोर्टेंट टिप्स ये है, एक तो ये है कि आपको बिल्कुल भी सॉफ्ट नहीं गूंदना है, आटा आपको हार्ड ही रखना है। जो आप सूजी का आटा गूंद रहे हैं उसमें मैदे का इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें। बहुत सारे लोग जब पानी पूरी का आटा गूंदते हैं ना पूरी बनाने के लिए तो उसमें क्या करते हैं, मैदा मिक्स कर लेते हैं। मैदा मिक्स करने से भी वो सॉफ्ट हो जाता है। आपको मैदा डालने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, आप सिर्फ सूजी का ही आटा गूंदें। और दूसरी बात यह है कि उसमें कोई भी चीज़ मतलब तेल या कोई भी चीज़ डाल करके आटा ना गूंदे, सिर्फ पानी डाल करके ही आटा गूंदे। और जो आटा गूंदे वो सख्त होना चाहिए, बिल्कुल भी सॉफ्ट ना गूंदे। और इसके अलावा जो आप पूड़ी बेल रहे हैं वो बहुत ही पतली होनी चाहिए, पतला बेलें। जितना पतला बेलेंगे वो पूड़ी जो है उतनी ही क्रिस्पी लगेगी। मोटा बेलेंगे तो भी वो सॉफ्ट पूड़ी जो है हो जाती है। और जब आप उसको अच्छे से फ्राई करेंगे तो वो तब तक फ्राई करें जब तक उसका कलर जो है वो लाल जैसा ना दिखने लग जाए। तो ये कुछ टिप्स है जिसका इस्तेमाल करते हुए अगर आप पानी पूरी बनाते हैं तो आपकी जो पूड़ी है वो बहुत ही अच्छे से फूलेंगी भी और लॉन्ग टाइम तक वो क्रिस्पी भी रहेंगी। तो दोस्तों अगर आपको मेरा आज का वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो के बारे में आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे।
तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।